हेलो गाइस, वेलकम टू माय डे 23 ब्लॉग। आज हमें पहला ऑर्डर था एक वॉशिंग मशीन का, जो पूरी तरह ख़राब हो गई थी। तो हमने उसका ड्रम निकाला और पहुंच गए दुकान पे। दुकान आने के बाद हमारे सर के साथ हम निकल गए सेकेंड ऑर्डर पे जाने के लिए। वहाँ की पार्टी बाहर गई थी तो हमें बहुत देर इंतज़ार करना पड़ा। फिर फाइनली पार्टी आई तो हमने उनका काम ख़त्म कर दिया। आज हमने दिन में सिर्फ 2 ऑर्डर कंप्लीट किए। फिर हम बाज़ार गए, वहाँ से चिकन और थोड़ा बहुत सामान लिया। घर पे आके हमने चिकन का सालन बनाया और गरम गरम चावल बनाया। हमें अपने घर पे खाना खुद बनाना पड़ता है, क्योंकि हमारे घर पे कोई खाना बनाने वाला है नहीं। तो मेहनत तो हमें करनी पड़ेगी। इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। आज के ब्लॉग में इतने मिलते